हमें हिचकी क्यों आती है? हिचकी बेसिकली एक अचानक और जरूरी कॉन्ट्रैक्शन है जिसमें हमारा डायफ्रागम मसल जो कि सांस लेने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आमतौर पर श्रिंक हो जाता है। इसके भी कुछ कारण हैं जैसे कि ज्यादा खाना खाना या फिर कार्बोनेटेड बेवरेजेस पीना जैसे कि कोई सॉफ्ट ड्रिंक पीना या फिर हवा निकलना। ये सब चीजें हमारे डायफ्रागम को इरिटेट कर सकते हैं और कई चीजें जैसे कि स्ट्रेस, तीखा खाना या टेम्परेचर का चेंज होना भी हिचकी के कारण हो सकते हैं। इसके कई उपाय भी हैं जैसे कि पानी पीना, सांस रोकना, गर्म पानी में शक्कर डाल के पी लेना जो कि हिचकी को ठीक करने में मददगार हो सकते हैं। हिचकी अक्सर अपने आप ठीक हो जाती है और नुकसान नहीं करती, लेकिन अगर ये लंबे समय तक बनी रहे और आपको परेशानी हो तो ये किसी मेडिकल समस्या का साइन हो सकती है। अगर आपको कुछ सीखने को मिला तो सब्सक्राइब या फॉलो जरूर करना।